यह है हिटैची का इन्वर्टर एसी न्यू इंस्टॉल करने के बाद तुरंत फ्लोर से आवाज़ आना शुरू कर दिया था। आपको अब देख सकते हैं इस वीडियो में एक कैसा आवाज़ कर रहा है, और ऐसा आवाज़ कर रहा है तो क्या चेक करना है, कैसे ठीक करना है, मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। पहले इसके कवर को, ऊपर के कवर को खोल लेते हैं। खोल के अब दिखा देते हैं। अभी देख सकते हैं कि ये जिस साइड पीसीबी लगता है उसके अपोजिट साइड ये वाइट कलर का प्लेट है, जिसमें 2 पेच होता है। दोनों पेच जहाँ पे कसा जाता है वो डैमेज है, वो टूट गया है, जिसकी वजह से हमारा जो बुश है वो अंदर की साइड चला गया है। तो अंदर की साइड से बुश को थोड़ा सा बाहर निकाल देंगे और हमारा वो फिटिंग सही बैठ जाएगा। और वाइट कलर प्लेट नहीं चेंज करेंगे तब भी हमारा ये आवाज़ नहीं आएगा।